इस आदमी ने अपने डॉग के साथ डोरबेल प्रैंक करके सबसे बड़ी गलती कर दी। बार बार आदमी डॉग के घर पे जाके उसकी घंटी बजा के निकल जाता। बेचारा डॉग बाहर आके देखता तो कोई नहीं मिलता। फिर क्या एक से दो बार जब आदमी ने ऐसा कर दिया तो डॉग ने भी ठान लिया, यार इसकी तो बैंड बजानी होगी। कहाँ डॉग का ऑरा प्लस में ये माइनस में लेके जा रहा है। फिर क्या डॉग निकल जाता अपने प्लान को अंजाम देने और वो झाड़ियों के बीच में जाके अपने पूप को इकट्ठा करता है और सीधा जाके अपने मालिक के घर के बाहर रख देता है। फिर क्या हुआ, उस बैग को गर्म करता है और अपने मालिक के घर के डोर बजा के निकल जाता है। फिर जब मालिक घर से बाहर आता तो वो क्या देखता है कि आग लगी है, तो वो आग को बुझाता है। तभी उसका पैर सीधा उसी चीज में चला जाता है। ऐसे डॉग ने प्रूव कर दिया कि भाई डॉग को हल्के में मत लेना। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर सकते हो।